आप जब देखो खुल्लू खुल्लू करते ही रहते हो, ना आप खुद सोते हो, ना चैन की सांस लेते हो, ना दूसरों को डिस्टर्ब करते ही रहते हो, खुद भी डिस्टर्ब रहते हो। क्यों ना काली मिर्च का उपयोग कर इस समस्या से आप आसानी से निजात पा लीजिए। प्रतिदिन आप 6 से 8 काली मिर्च एकदम महीन पाउडर बनाकर 2 चम्मच शहद मिलाकर इसको दिन में 2 बार चाटते रहें। एक दिन में ही काफी कुछ परिवर्तन हो जाएगा काश की बीमारी में, खांसी की बीमारी में। कुछ दिन इसको चलाते रहिए, खांसी रोके हुए नहीं रुक पाएगी इस काली मिर्च के प्रयोग से। ऐसी छोटी छोटी अचूक जानकारी के लिए इस पेज को फॉलो कर दीजिए। दूसरों की भलाई का मनमुट बन गया हो तो जानकारी शेयर कर दीजिए। एक लाइक मेरे लिए